अरे भगवान, ये पागल लड़की अपने फोन के सामने गोभी को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की गोपी के ऊपर बैठी है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का भी अपने फोन के सामने फैन को रखकर कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो यह लड़का फैन से उड़ रहा है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़की भी अपने फोन के सामने भुट्टे को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत लड़कियों का होता था, तो आप लोग तो भर भर के लाइक कमेंट करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जो लोग अपने माँ से ज्यादा लड़कियों को पसंद करते हैं वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में यह पागल लड़की अपने फोन के सामने भुट्टे को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की भुट्टे के ऊपर चढ़ रही है। मतलब औसम।